बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आज का ब्लॉग है जी हमारा मानसहरा टू नारान। हमने अपने सफ़र का आगाज़ किया मानसहरा से और मेरे साथ इस सफ़र में शामिल थे अदील भाई, ज़हीर भाई और उनकी गुड़िया। मानसहरा से नारान का टोटल डिस्टेंस 120 किलोमीटर है और रोड की हालत कहीं थोड़ी नाजुक और कहीं अच्छी है। बहरहाल आप किसी भी अच्छी गाड़ी पे इजीली नारान का आ जा सकते हैं। और अगर बात की जाए नारान वैली की ब्यूटी की तो वो आपको व्लॉग में भी नज़र आएगी। अल्लाह ताला ने इस वादी को हर किस्म के हुस्न से नवाजा हुआ है। बुलंद बाला पहाड़ हैं जिनके ऊपर अक्सर सर्दियों में बर्फ़ और गर्मी में बारिश होती है। मकड़ा व्यू पॉइंट के बिल्कुल सामने मकड़ा पीक वाक़ है, जिस वजह से इस जगह का नाम मकड़ा व्यू पॉइंट रखा हुआ है। बर्फ़ पिघल कर आबशारों की सूरत में बहती हुई दरियाए कनार में शामिल होती है, जिसकी वजह से दरियाए कनार का पानी गर्मियों में ज़्यादा और ठंडा होता है। पहुंचाए हैं जी पारस। छोटी गुड़िया को रास्ते में वोमिटिंग हो रही थी, जिसकी वजह से हमने मेडिकल स्टोर पर रोक किया। मांडरी, अब हम पहुंचे हैं जी मांडरी में। मांडरी में एक छोटा सा बाज़ार है जहाँ कुछ दुकानें और होटल्स हैं। बारिश और बर्फबारी की वजह से मौसम बहुत खुशगवार था। रास्ते में हमने दरियाए कनार का एक और खूबसूरत व्यू अपने कैमरे की आंख में महफूज किया।
विलेज। ये एक छोटा सा स्टॉप है, यहाँ पे आपको कुछ दुकानें और एक होटल। बुर्जा स्टॉप क्रॉस करने के बाद 15-20 मिनट की ड्राइव के बाद स्नोफॉल शुरू होगी, जिसे हमने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। यहाँ पे हमने अपनी कुछ पिक्चर्स और वीडियोस बनाई। स्नोफॉल जो कि काफ़ी तेज़ हो चुकी थी, जिसकी वजह से हम आगे नहीं जा सके और हमने अपने इस ट्रिप का अख्ताताम यहीं पे किया।